ये चीज़ याद रखना कि जितने बालक मेरे साथ जुड़ रहे हैं, जो बालक मुझे देख रहे हैं, आप लोग ना कोशिश ये किया करो, क्या हम लोग टाइम मैनेजमेंट पे बात करते हैं, टाइम स्पीड एक्यूरेसी के बारे में सोचते हैं? और अगर जवाब हाँ है तो ये याद रखना कि तुम्हारा एग्जाम में बड़ी भूमिका निभाती है ये सारी व्यवस्थाएं।